तो कर पे बंद कर। हेलो, कमेटी के सारे सदस्यों का कथन है कि कल संध्या बेला 8 बजे की आरती संचालित की जाएगी। 7 बजे पूजा बैठेगा और कमेटी के सारे सदस्य जो भी हमने माँ भगवती के प्रांगण में कमेटी की संख्या 21 सदस्यीय टीम के नाम की घोषणा किया है, वो कल संध्या बेला और सुबह की समय कमेटी का दायित्व है कि पूजा अर्चना और आरती के समय पधारे और कमेटी स्वयं इसकी जिम्मेदारी ले। और अभी प्रसाद वितरण के बाद कमेटी के 21 सदस्यीय टीम मां जगदम्बा के प्रांगण में बैठेगी और बैठ करके ये निर्णय जाएगा कि कौन सा कार्य कल कैसे ढंग से किया जाए। कोषाध्यक्ष जी की तरफ से ये अनुरोध है कि कमेटी बैठ करके मंथन करे कि कल के प्रसाद या कल का इसकी व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। जय माता की। हाँ यार वो कहीं हेलो, अजय त्रिपाठी जी, पिंटू त्रिपाठी जी से हमारा अनुरोध है कि अपने छोटे कदमों को बढ़ावें और हर माँ बहन बेटियों के पास उनके हाथों से प्रसाद वितरण हो रहा है। अजय त्रिपाठी संचालन कर रहे हैं। माँ जगदम्बा के प्रांगण में प्रसाद बांटने की भीड़, भक्तों की भीड़, हमें माँ जगदम्बा की तरफ से ये अनुभव हो रहा है कि कल की आरती की संध्या की बेला पंडाल भरा होगा, भक्तों की टोलियां लगी रहेंगी, गली गली में हमारे बिंदा भैया हैं जो आरती दिखा रहे हैं। और कल हमारे बिंदा भाई हैं। ओ कोई का बनाई। हाँ हमारे जय भाई है, भतीजा हमारे। जय माता दी। जय माता। और बूढ़े बुजुर्ग घर से निकले करके तैयारी माँ की बोलेंगे जयकारा। गली हाथ में तूफान मचेगा, ये जयकारा। कल की संध्या बेला होगा 9:30 बजे माँ का जयकारा। हेलो हेलो, जय माता दी।